हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल और एस व्लॉग्स। और आज हम आ गया फिर से अपना गाइस लेके आ गया गाइस। ठीक है भाई, आज हम चलाएंगे ट्रक चलाएंगे गाइस। ट्रक आपको पूरे हॉर्न दिखाएंगे, उसके पूरे जो आप टीवी में सुनते हो गाइस, वो आज हम आपको बजा के दिखाएंगे खुद। सो गाइस बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना। तो चलो अब गाड़ी के पास चलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं आगे का। ये देखिए ट्रक हमारा सिद्धू मूसे वाला ट्रक है गाइस, सिद्धू मूसे वाले का। गाइस आपको पूरा ऑल ओवर व्यू दिखाते हैं इसका। अंदर चलते हैं इसके। गाइस अंदर चलने के लिए बहुत मुश्किल है। ये देखिए गाइस अंदर आ गए हम। ट्रैप भी मिल चुकी है हमें, इसको बहुत स्टार्ट करते हैं। देखिए ये रो ये ट्रैप ये होने वाला है, इसकी साइड पे नहीं है। गाइस ये तो ये देखिए स्टार्ट हो रही है। But we start right, is it?